हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ स्टाइल विद सैम। सो गाइस, मैं आज आपके लिए एक और चैलेंज एक्सेप्ट करती हूँ। मेरे किसी व्यूअर ने मुझे बोला था कि आप एक हिचकी चैलेंज बनाएं। तो मैंने वो वीडियो बनाई थी पहले और मैंने उसमें पूरी चिली खाई थी, पर मुझे हिचकी नहीं आई थी। तो मैं आज फिर से दोबारा ट्राई करती हूँ। तो मैं आज बहुत ही स्पाइसी फूड खाने वाली हूँ। होप सो मुझे स्पाइसी फूड खाकर हिचकी आ जाए। और अगर गाइज आप चैनल पे नए हैं और आपने मेरा वीडियो विजिट नहीं किया है, तो आप मेरे चैनल पे जाके मेरी वीडियो को देख सकते हैं। उसमें आप सब लोगों का बहुत प्यार मिला, थैंक यू सो मच गाइज। और अगर चैनल पे नए हैं और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा। तो मैं आज अपना ये टास्क शुरू करती हूँ और आज मैं खाने वाली हूँ इसमें बहुत। तो गाइज आज ये चैलेंज होने वाला है मैगी के साथ। तो मैंने बहुत ही स्पाइसी मैगी बनाई है। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। और मैं बहुत जल्दी जल्दी खा रही हूँ ताकि मुझे हिचकी आ जाए। आप लोगों को भी वेट हो रहा है मेरे को भी वेट हो रहा है। बहुत स्पाइसी है। मैंने ग्रीन चिली का लास्ट वो किया था, ये उससे भी ज्यादा लग रहा है क्योंकि इसमें मैंने ग्रीन रेड चिली डाली है, वो काफी ज्यादा। बहुत बहुत ज्यादा हो गया है। मुझे अभी तक ऐसा कुछ लग नहीं रहा है कि हिचकी ऐसी फीलिंग आ रही हो। मिर्च लग रही है बस। कोई फील नहीं आ रहा है हिचकी ऐसा, बस मिर्ची लग रही है और कुछ नहीं। होप सो आ जाए, मैं वेट कर रही हूँ, आए एटलीस्ट आए, मेरा ये चैलेंज पूरा हो। कोई फील नहीं आ रहा है आज। मुझे तो मेरा चैलेंज पूरा होने वाला नहीं है। मैंने पूरा मैगी का एक पैकेट खा लिया है, थोड़ा ही बचा हुआ है। मिर्च बहुत है यार। हिचकी कैसे आती है प्लीज बताओ, कुछ और चैलेंज मुझे। स्पाइसी फूड भी खा लिया, चिली भी खा लिया, बट नहीं। ओह लगा पानी पी लूं ठंडा ठंडा। मैं बहुत फास्ट खा रही हूँ ताकि आ जाए, पर
खत्म होने वाला है। बहुत मिर्च डाल दी। प्लीज आ जाओ हिचकी। यार कुछ लोगों को बहुत जल्दी आ जाती है, कुछ भी हल्का सा स्पाइसी खाते हैं, मुझे तो आ ही नहीं रही है। आई एम वेटिंग। फीलिंग ही नहीं आ रही कुछ भी। थोड़ी देर में मेरे आंसू आ जाएंगे, हिचकी नहीं आई मुझे लग रहा है। मेरे आंसू आने शुरू होने वाले हैं। गाइस मुझे नहीं लग रहा हिचकी आई है, मैंने पूरा खा लिया है। सो स्पाइसी, टू स्पाइसी। तो गाइस मैंने चैलेंज कर दिया है। मैंने तेज भी खा के देखा कि शायद तेज खाने से इसकी हिचकी आ जाए। अब कंट्रोल नहीं हो रहा, हिचकी ऐसी कोई फीलिंग नहीं है, मुझे नहीं लगता मुझे हिचकी आएगी। थैंक यू सो मच, आपने ये चैलेंज दिया। मैंने 2 बार ट्राई किया पर सॉरी डियर नहीं हो पाया, मुझे हिचकी आ ही नहीं रही है। कोई और अच्छा चैलेंज हो तो मुझे जरूर बताना। अब बहुत ज्यादा हो गया थोड़ा। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। ओके गाइस, बाय बाय। लव यू सो मच इतना प्यार देने के लिए, इतने अच्छे चैलेंज देने के लिए, पर नहीं हो पा रहा है मेरा, आई डोंट नो व्हाई। ठीक है गाइस, ओके बाय बाय।